ये देखिए जी, देखा देखी में एक दूसरे के साथ परिंदे आपस में आ रहे हैं और इन्होंने खाना शुरू कर दिया हुआ है। जब इनको तरह तरह की खुराक मिलती है, अगर सिर्फ आप इसको बाजरे पे लगाए रखेंगे तो फिर भी इनकी ये प्रोडक्शन उस तरह की नहीं हो पाएगी। जब आप इन्हें मुख्तलिफ़ किस्म की खुराक देंगे, जिस तरह आप लोग इंसान हम खुद खाते हैं, तो इनमें क़ुव्वत मुदाफ़अत और बीमारियों के साथ लड़ने की जो ताकत होगी वो दुगनी हो जाएगी। और इंशाल्लाह इनमें बेहतरी आएगी। कोई इसका नुकसान वगैरह नहीं होता है अभी। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मेरी ब्रीड अभी नहीं कर रही है तोतों की, ये बड़ी सेहतमंद और बड़े साइज़ है इनका आम तोतों की निस्बत। ये जो पालक नीचे गिरी हुई है ये उठा के खाने की कोशिश हो रही है जी। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह इसी चैनल पर। पैरट लवर्स, अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।